Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Tamam qismon ki tarifat Allah Rabbul Alamin wahdahu la sharika li layaq zibah hai jo sari kainat ka tanha khaliq o malik hai. Aur beshumar darood o salam ho اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم ناظرین, ہم جس موضوع کے پر گفتگو کر رہے تھے وہ ہے ایمان کے بالمقابل یعنی کفر اور نفاق, وہ چیزیں جو ہمارے ایمان کو ضائع کرتی ہیں, تباہ برباد کر دیتی ہیں. کچھ ایسے الفاظ, کچھ ایسی باتیں ہیں جن کے کہتے وقت ہم توجہ نہیں دیتے, دھیان نہیں دیتے, لیکن وہ ہمارے ایمان کے منافی ہیں, ہمارے ایمان کے خلاف جاتی ہیں, جس کا تذکرہ ہم نے اس سے قبل کیا بھی ہے. کچھ اور باتیں ہیں جو اس ضمن کی آپ کے سامنے بیان کرنا انتہائی ضروری ہے. ہم نے بخاری اور مسلم کے ایک روایت کے حوالے سے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لا عدوى ولا طیرہ ولا ہام ولا سفرہ, کہ بیماری متعدی نہیں ہوتی, چھوت چھات نام کی کوئی بیماری کا تصور اسلام میں نہیں ہے, اور نہ ہی بدشگونیوں کا کہ پرندے اڑا کر یا فال کے تیر نکال کر اس کے ذریعے اپنی تقدیر کو طے کیا جائے. ولا سفرہ, اور سفر کے بارے میں نحوست جو تصور کی جاتی ہے اس کا بھی اسلام میں کوئی تصور نہیں ہے. چوتھی اہم بات, ولا ہامہ. ہامہ کیا ہے جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اس حدیث کے اندر ارشاد فرمایا؟ ہامہ یہ جاہلیت میں ان کے اپنے عقیدے کے مطابق ایک پرندہ ہے کہ اگر کسی آدمی کو قتل کر دیا جائے, قتل کرنے کے بعد اس آدمی کے خون کا بدلہ نہیں لیا گیا تو پھر اس کی کھوپڑی میں سے ایک پرندہ نکلتا ہے, اور نکلنے کے بعد جب تک انتقام نہیں لے لیا جاتا, اس کے قتل کا بدلہ نہیں لے لیا جاتا, یہ آواز لگاتے رہتا ہے. جب قاتل سے بدلہ لے لیا گیا تو یہ خاموش ہو جاتا ہے. یہ ان لوگوں کا اپنا تصور تھا. دیکھیے, اسلام نے اس بات کے بارے میں واضح طور پر کہہ دیا, ولا ہاما, کہ اس طرح مرنے کے بعد کسی آدمی کے جسم یا کھوپڑی سے پرندے کا نکلنا اور اس میں اس کی روح کا پایا جانا, بے چینی کا پایا جانا, اس کا کوئی تصور ہے ہی نہیں. کچھ لوگوں نے یہ بھی عقیدہ بنا لیا الو کے بارے میں, اس لیے کہ بعض جاہلیت میں عرب کہتے تھے کہ وہ الو ہوتا ہے, اور اگر یہ کسی کے دیوار کے پر, دروازے کے پر آ کر آواز دے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس گھر کو ویران کر دیا جائے گا. ویرانی کی علامت تصور کی جاتی تھی اس کی آواز. الو اگر کسی کے دروازے پر یا کسی کے مکان کے پر, دیوار کے پر جا بیٹھے, آواز لگائے, تو یوں سمجھا جاتا تھا کہ وہاں کوئی مرنے والا ہے, تباہی آنے والی ہے, ویرانی آنے والی ہے. تو یہ ساری بدعقیدگیاں ہیں. اسلام میں ان ساری چیزوں کا کوئی تصور ہے ہی نہیں, اس لیے کہ تقدیر کا بنانے والا, انسان کی زندگی کے نفع اور نقصان کا مالک صرف اللہ رب العالمین ہے. اس کے علاوہ کوئی انسان کائنات کے ذرے ذرے میں نفع اور نقصان کی صلاحیت اور طاقت نہیں رکھتا. یہ عقیدہ ہمیں اسلام سکھاتا ہے. کسی کے بولنے, کسی کے آنے, کسی کے جانے سے کوئی مسئلہ, کوئی پیچیدگی نہیں پیدا ہوتی. تقدیر اپنی جگہ کے پر اٹل ہے, جسے اللہ رب العالمین نے لکھا ہے, یہ کسی اور کے پر نہیں رکھی گئی ہے. پہلی اہم بات یہ سمجھ لیجئے کہ اگر کوئی آدمی مر جائے یا کسی کا مرڈر کر دیا جائے, قتل کر دیا جائے, تو یہ ہمارا جو تصور ہے کہ آتما بھٹکتی رہتی ہے,
उसकी रूह भटकती रहती है, इसलिए कि उसे वक्त से पहले मार दिया गया। उसकी जो फितरी नेचुरली डेथ होना चाहिए, मौत होना चाहिए, वो नहीं हो पाई। अल्लाह ने किसी की भी ज़िंदगी और मौत के बारे में खुला फरमान जारी किया। अल्लाह ज़िंदगी और मौत का मालिक है। अल्लाह के हुक्म से फरिश्ता रूह को दाखिल करता है और अल्लाह ही के हुक्म से फरिश्ता रूह को जिस्म से निकालता है। तो जब तक फरिश्ता उसकी रूह को निकालेगा नहीं, वो मरेगा कैसे? तो ये तसव्वुर करना कि उसकी रूह भटकते रहती है, नहीं, फरिश्ता रूह को निकालने के बाद, आत्मा को निकालने के बाद अपने कब्ज़े में करता है, उसे आज़ाद नहीं छोड़ा जाता। अगर वो नेक है तो इल्लियीन में उसको दाखिल कर दिया जाता है, और अगर बद है तो फिर उसे सिज्जीन में दाखिल कर दिया जाता है। ये है इस्लामी अकीदा, इस्लामी तसव्वुर रूहों के बारे में, आत्मा के बारे में। वो नहीं जिसे लोगों ने बना लिया और जिसकी कोई असल और कोई हकीकत है ही नहीं। तो रूहें अल्लाह के इख्तियार से डाली जाती हैं और अल्लाह के हुक्म के पर निकाली जाती हैं। ये भटकती नहीं है, और ना ही रूहें किसी के मरने के बाद दोबारा दुनियावी ज़िंदगी के अंदर आती हैं। एक बात आप हमेशा याद रखिए कि अल्लाह ने इंसानी ज़िंदगी का जो तसव्वुर और उसके लिए जो रूटीन तय किया है, इंसान आगे जाता है, पीछे पलटकर कभी नहीं आता। पांच आलम हैं। एक है आलम अरवाह, यानि जिसमें सारी रूहों को रखा गया। उसके बाद है आलम मादर, यानि एक बच्चा 8-9 महीने अपनी माँ के पेट में रहता है, उसे आलम मादर से ताबीर किया जाता है। उसके बाद आलम हयात, जिसमें इंसान जी रहा है और अपनी ज़िंदगी में अपनी आने वाली ज़िंदगी क़यामत की तैयारियां कर रहा है। उसके बाद है आलम बरज़ख, जिसके बारे में कुरान मजीद कहता है कि इंसान के मरने के बाद वमिन वराइहिम बरज़खुन इला यौम युबअथून। इंसान के मरने से लेकर क़यामत तक के लिए एक बरज़ख है, एक आड़ है। बरज़ख का मतलब होता है आड़, यानि ये क़यामत और दुनियावी ज़िंदगी के बीच का रास्ता है, ये क़यामत के लिए आड़ है। ये आलम बरज़ख है, और उसके बाद आखिरी जहान है, जिसे आलम आखरत या आलम क़यामत से ताबीर किया जाता है। इंसान आलम अरवाह से निकलता है, आलम मादर में आता है, आलम मादर से आलम हयात में, दुनियावी ज़िंदगी में, और यहाँ से बरज़ख़ी ज़िंदगी, और वहाँ से इंशाअल्लाह आलम आखरत होगा, क़यामत की ज़िंदगी होगी। ये रास्ता अल्लाह ने जो तय किया, ये रूटीन अल्लाह ने जो तय किया, इसमें शॉर्टकट तो हो सकता है लेकिन यू टर्न नहीं हो सकता कि एक आदमी पैदा होने के बाद दोबारा अपनी माँ के पेट में चले जाए, नहीं। या ऐसा नहीं हो सकता कि एक आदमी दुनिया में आया ही नहीं, अपने माँ के पेट में था, रूह फूंकी गई, और रूह के फूंके जाने के बाद दोबारा उसे आलम अरवाह में दाखिल कर दिया गया। यहाँ यू टर्न नहीं है, बल्कि आदमी आगे जाता है, शॉर्टकट हो सकता है। यानि एक बच्चा जो कि अपनी माँ के पेट में है, वहीं पर उसकी मौत वाक़े हो जाती है, अक्सर बेशतर ऐसा होता भी है। अब वो दुनिया में नहीं आता, बल्कि दुनिया को शॉर्टकट करते हुए डायरेक्ट आलम बरज़ख में चला जाता है, ये हो सकता है। लेकिन आत्माएं, रूह ये पलट कर आए, इस सलाम इसका तसव्वुर नहीं पेश करता, और ना ही ये मुमकिनात में से है। तो ये अकीदा जो लोगों ने बना लिया, इंतहाई गलत है। इस्लामी फ़िक्र और इस्लामी अकीदे के बिल्कुल ख़िलाफ़ बातें पाई जाती हैं। उल्लू के बारे में ये जो तसव्वुर जाहिलियत में था, आज भी मुसलमानों के दरमियान वो तसव्वुर पाया जाता है। उल्लू अगर किसी के मकान, किसी की छत के पर आकर आवाज़ लगाए, तो ये माना जाता है कि उस घर के पर बर्बादी आने वाली है, वो घर तबाह होने वाला है, कि उल्लू के बोलने की बुनियाद के पर तबाही और बर्बादी आती है। यानि हमने उसे तकदीर का मालिक बना दिया, हमने उसे नुकसान का मालिक बना दिया। जबकि इस्लाम हमें ये अकीदा सिखाता है कि
नफ़ा और नुकसान का मालिक सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल आलमीन है, उसके अलावा कोई इस इख्तियार को अपने पास नहीं रखे हुए है। इस इख्तियार को अगर अल्लाह के अलावा किसी और की तरफ फेर दिया गया तो ये शिर्क है और इससे हमें मोहतात रहना चाहिए। ये हमारे ईमान के ख़िलाफ़ जाता है, ये कुफ्रिया अकीदा है, ये कुफ्रिया जुमला है जो हम अपनी ज़बान से अदा करते हैं। एक और बात हमारे समाज और मुआशरे के अंदर बड़ी आम है कि अगर कौवे की आवाज़ को सुनते हैं, यानी कौवा किसी के मकान के पर आकर आवाज़ लगाता है, काएं काएं करता है, तो लोग कहते हैं कि मेहमान आने वाला है, तो क्या उस कौवे को पता है कि मेहमान आने वाले हैं इसलिए इस मकान के पर आकर हमें आवाज़ लगाना है। ठीक है, ये बात उतनी तबाहकुन नहीं है, लेकिन फिर भी हम दरअसल एक कौवे को अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा किसी के आने और जाने की खबर रखने वाला जान रहे हैं, जबकि ये गैब की बातें हैं, यानी इन चीज़ों को अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता कि कहां पर क्या होने वाला है, ये सिर्फ अल्लाह जानता है। हमने उस कौवे को उसका मालिक बना दिया, उसे इतना बड़ा आलिम बता दिया कि वो मेहमानों के आने जाने की खबर रखता है, तो इस जुमले को भी और इस सोच को भी ख़त्म करना चाहिए, ये तसव्वुर हमारे दरमियान नहीं पाया जाना चाहिए। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो अकीदे के ख़िलाफ़ जाती हैं, अगर हम समाज और मुआशरे के पर गौर करें वो चीज़ें हमारे सामने आती हैं। हर जगह मुख्तलिफ बातें हैं और मुख्तलिफ किस्मों के जुमले हैं, मुख्तलिफ अल्फाज हैं जो इस्तेमाल किए जाते हैं। अल्लाह ने वादे का अल्लदीन आमनु वलम यलबिसु ईमानहुम बिज़ुल्म, जो लोग ईमान लेकर आए और अपने ईमान में जुल्म की, शिर्क की या कुफ्रिया जुमलों की मिलावट नहीं की, उन्हीं के लिए अमन और हिदायत होगी। तो हमें अपने ईमान को खालिस रखना होगा, प्योर रखना होगा, उसमें किसी भी किस्म की मिलावट नहीं होने देना है, इस बारे में हमें बहुत तवज्जो देना है। ईमान के तहफ़ुज़ के लिए असहाबे किराम ने क्या नहीं किया, अपनी जान, अपना माल, सब कुछ कुर्बान किया। जान के बारे में तो बहुत सारी मिसालें, जैसा कि इससे पहले भी हमने आपके सामने दी, लेकिन हमें ईमान के बारे में जो असहाबे किराम ने फिक्र की वैसी फिक्र हमने नहीं की। वो ईमान जो हमें अल्लाह की जन्नत तक लेकर जाने वाला है उसके बारे में हमारी फिक्र नहीं है। कुरान कहता है कि उसे खालिस रखा जाए, हम उसे खालिस रखने के बारे में फिक्रमंद नहीं है। जैसी तवज्जो और ध्यान ईमान के खुलूस के पर, प्योर होने के पर देना चाहिए, हमने नहीं दी है, जिसकी बुनियाद के पर इस तरह के कुफ्रिया अकीदे हमारी ज़िंदगी के अंदर शामिल हो चुके हैं। गौर कीजिए कि कुरान मजीद, जिसके बारे में अल्लाह इब्तिदा में कहता है ज़ालिकल किताबु ला रैब फी, कि ये कुरान, इसमें शक नाम की कोई गुंजाइश अल्लाह ने नहीं रखी है। अगर कोई कुरान के एक हर्फ पर, एक लफ्ज़ के पर, एक आयत के पर शक करे तो मुसलमान नहीं रह सकता। कुरान अपने बारे में वादे कहता है कि इस किताब के पर शक नाम की कोई चीज़ नहीं। अल्लाह ने वादे कहा सूरह हिज्र में इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हमने इस ज़िक्र को, इस कुरान को नाजिल किया है, इस शरीयत को हमने नाजिल किया है और उसकी हिफाजत भी हम ही करेंगे। ये साबका आसमानी किताबों की तरह नहीं है कि जिसमें इंसानों ने अपनी बातों को मिला दिया या अल्लाह की बातों को अल्लाह की किताब से निकाल दिया जो उनकी अपनी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ थी, और वो बातें उसमें दाखिल कर दी जो अल्लाह की बातें नहीं बल्कि इंसानों की बातें थीं। अल्लाह ने इस कुरान की हिफाजत की जिम्मेदारी ली, क़यामत तक ये कुरान महफूज रहेगा और इसमें किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं होगी, एक हर्फ को तब्दील नहीं किया जा सकता। और आज भी अल्हम्दुलिल्लाह ये कुरान उसी शक्ल में है जैसा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर नाजिल किया गया था, और इंशाअल्लाह क़यामत तक अपनी असल शक्ल में बाकी रहेगा। लोगों में एक बहुत अजीब व गरीब बात कुरान मजीद के आयतों के ताल्लुक से है। आम तौर से जो मालूमात कुरान मजीद के ताल्लुक से दी जाती हैं उसमें कुरान की आयतें लोगों को लुभाने के लिए या इस तरीके से कि आंकड़े अच्छे तरीके से नज़र आए, कहते हैं कि 6666 आयतें हैं।
کبھی لوگوں نے دھیان تک نہیں دیا کہ قرآن مجید کی آیتوں کو کاؤنٹ کیا جائے، شمار کیا جائے، ہمیں خود معلوم ہو جائے گا کہ آیتیں کتنی ہیں، یہ 17,000 ہیں یا جو مشہور کیا جاتا ہے 6,666 ہیں؟ نہیں، جب آپ قرآن مجید کی آیتوں کو کاؤنٹ کریں گے، شمار کریں گے، تو آپ کو معلوم ہوگا کہ قرآن مجید کی آیتیں 6,236 ہیں۔ آپ قرآن مجید اٹھائیے، اس کی آیتوں کو ہر سورے کے آخر میں کتنی ایک سورے کی آیتیں ہیں اس کو کاؤنٹ کرنا شروع کیجئے، آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ پورا قرآن کتنی آیتوں کے پر مشتمل ہے، وہ 6,236 ہیں، نہ کہ جو مشہور کر دیا گیا ہے 6,666 ہے، نہیں، یہ آپ دھیان دیجئے، ہمارے عقیدے کے خلاف ہے، قرآن مجید کے پر سنگین قسم کا حملہ ہے، اور یہ قرآن کے پر ایمان کے خلاف ہے، ہمارے ایمان کا ایک حصہ ہے کہ ہم اللہ کی کتابوں کے پر ایمان رکھیں، خاص طور سے قرآن مجید کے پر، کہ یہ اللہ کی غیر متبدل کتاب ہے، یعنی اس میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں کی جا سکتی، قیامت تک اپنی اصلی شکل میں باقی رہنے والا ہے۔ تو سوچئے، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اصحاب کرام اور دیگر لوگوں کے پر کتنا سنگین الزام ہے، یہاں تک کہ اللہ رب العالمین کی ذات بھی اس سے محفوظ نہیں رہ سکتی، اس لیے کہ اللہ نے دعویٰ کیا ہے قرآن مجید میں، اس میں شک نام کی کوئی گنجائش نہیں۔ یہ قرآن اللہ نے نازل کیا اور اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی اللہ ہی نے لی ہے، یہ اللہ کے خلاف بھی جاتا ہے۔ رسول، اصحاب کرام، جن لوگوں نے بھی قرآن مجید کو امت تک پہنچایا، سارے لوگوں کو مجرمین کے دائرے میں لا کر کھڑا کرتا ہے۔ تو صرف یہ ایک لفظ ہے، لیکن یہ ایک لفظ ہمارے پورے ایمان، پورے عقیدے، پورے قرآن مجید کو شکوک اور شبہات کے دائرے میں لا کر کھڑا کر دیتا ہے۔ سوچئے کہ یہ لفظ کتنا سنگین ہے، یہ ہمارے عقیدے، ہمارے ایمان کے خلاف ہے۔ ہمارا ایمان ہے کہ قرآن مجید مکمل ہے، کامل ہے، ایک آیت میں، ایک حرف میں تبدیلی نہیں کی گئی، اور جس شکل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پر نازل ہوا، اسی شکل میں قیامت تک رہے گا۔ محترم ناظرین، وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا۔ انشاءاللہ کفریہ باتیں جو ہمارے ایمان، ہمارے عقیدے کے خلاف ہے، کچھ باتیں انشاءاللہ اور رہ گئی ہے، اس کی تشریح انشاءاللہ ہم آئندہ ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔